कटहल? सुनो, मुझे कटहल की आइसक्रीम खानी है। तुम पहले ये खाओ, तब तक मैं लाता हूँ। हाँ, बहुत स्वादिष्ट है। वाह, ये तो बहुत बढ़िया है। जल्दी से ले लेता हूँ। देखो मेरी पत्नी कितनी भुक्कड़ है, बंदर की तरह खा रही है। ये हम काट रहे हैं, तब तक आप भी वीडियो को लाइक कर दो। अरे राजू, तू कितनी भी मेहनत कर ले, फिर भी तेरी वीडियो को कोई लाइक नहीं करेगा। सब तेरी तरह बुरा थोड़ी ना है। अच्छे लोग मेरी वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। अब ये मिर्च पाउडर डालने के बाद 2-4 नींबू का रस भी निचोड़ देता हूँ। देखो ये तैयार हो गया। रमा जल्दी से आ जाओ। वाह, इसे तो मैं पूरा अकेले ही खा जाऊंगी, लेकिन मुझे भी थोड़ा खाने दे।